कब सो गई हुई आवाज? क्या दिन की आवाज गई हुई है इस लड़की की? 3 दिन से बोली नहीं हो? अब कैसे बोल गई? दोबारा बता लाली कौन सी? यार सॉल वाली का जादू आ गया यहाँ पे। आँख मिचले हम घूंगी बैठ गए। अचानक ही पूजा करती मामा जी को। डायरेक्ट गिर रहा एडिट करेगा। शुक्र रहा तुम लिया है। इसकी नली में सुकड़ाव आ गया था। इसको बुखार कितने दिन पहले आया था? आगे को आ जाओ थोड़े से भैया, थोड़े तुम साइड में हो जाओगे। यहाँ पे बैठ 7 महीने पहले बुखार आया। न पड़ोसन ही बताओगे क्या दिक्कत है ना, थोड़ी साइड से भैया, थोड़े साइड में हो जाओ तुम। आगे को आ जाओ, थोड़े से आगे को आ जाओ। उन्हें तो मैं देख लूँ। 3 साल से बहुत परेशान। क्या नाम है इस लाली का? नीलम। आँख खोल अब ठीक है। बोल कर दिखाओ थोड़ी। क्या नाम है तेरा? जोर की बोल। नीलम। नीलम। तेरे पापा क्या नाम है? श्री नानक चंद। हैं? श्री नानक चंद। श्री नानक चंद। कहाँ से? क्या दिन से आवाज गई तेरी? 3 दिन से आवाज गई हुई। बिल्कुल नहीं बोलती थी। क्यों नहीं बोलती थी? आवाज नहीं निकलती थी बाबा जी। आवाज नहीं निकलती थी। आज निकल गई हैं? जी। लिख के दे वही कागज पे जो हमें कुछ है ना, तो लिख के दे वही। मैं बहुत परेशान हूँ आगे इसके। तुम बहुत है आगे शादी होने ऐसी 3 दिन से ये लड़की बोली नहीं है। और लिख के दे वही। लिख के दे वही। अरे यार सही बोल रही है। बताओ मैं कैसे मान लूँ? 3 दिन से घूमी। बाबा जी ऐसे तुम हो जाओ एक बार आई बोल जाओ पहले बताया ना। तुम कौन हो इसकी? आंटी। ये पड़ोसन है। इस पे मैं तो सबके भले में हूँ, मैं तो किसी को ना करवाती। मैं भगत को भी बता सकते हो। मैं तो कितना बताया कि बाबा जी ऐसे करता हूँ, जब मैं परेशान ना रहूँ, मैं गरीब आदमी हूँ, मैं तो परेशान हो जाऊँ उसकी तरह से हालत खराब। इसकी कभी आवाज नहीं जाने की आज के बाद न जाने की ना। बहुत बहुत धन्यवाद तुम्हारा। धन्यवाद। आज के बाद कभी आवाज नहीं जाएगी। इसको इसके जो बुखार के कारण इसके अंदर बुखार रुका हुआ था, जिस वजह से इसकी आवाज़ चलेगी। भगत बता देंगे इस पर करा हुआ। इस लड़की पर करा हुआ नहीं है, कोई ऊपरी नहीं है। इसके भवकासु नसों पर सुकड़ाव आने के कारण इसकी आवाज़ चलेगी। अब काय गुजर अब तो आवाज़ दे दी मैंने इसको। पहले भी आपने लाए थे आवाज पहले भी यही ठीक हुई थी वो जब मैं लाई थी। पहले 1 महीने बाद लाए थे हमें चाय। पहले कब यहीं ठीक हुई? पहले भी कब? कितने दिन पहले? अभी 2 महीने पहले ही लाई थी। 2 महीने पहले। हाँ, 2 डोज खाई मैं। अच्छा, उसके बाद माथा टेकने नहीं आया इसका मतलब तुम। मैं तो अच्छा डोज खा रही हूँ, अच्छा अच्छा। मैं आ रही हूँ, चाहे कोई यहाँ या ना। ये मुझे लाएगी, ये मुझे लाएगी। मैं रोज जाती हूँ। हैं? मेरे एग्जाम आ रहे हैं, पढ़ लूँगा 10वीं का एग्जाम। पास होएगी जा पढ़ के मत लिखे मत ये बस कॉफी नहीं करी है। लेकिन बाबा के ऊपर मत रहिए, पढ़ने पे भी ध्यान देना मुझे। हाँ, कोई बाबा के चक्कर में पड़े ही ना। बाबा लोग ऐसे ही तो कहते हैं कैसे हो जाएगा। जब हम रोटी तोड़ के मुंह में नहीं देंगे तो हम कैसे पास हो जाएंगे। इसकी बहन है बड़े वाली, मैं तो इसकी गारंटी ले सकता हूँ। जब पास आ गई ना, आपके दर पर जरूर आऊँगी मैं। पास आएगी स्टाम्प ये लिख के दे रहा हूँ। मैं आपके दर पर लेकिन ये तो है नहीं मैंने किसी 90 साल आयु बता दी वो ट्रक के नीचे धिंगी सुहान लगे, उसकी भी कोई गलती नहीं है। कभी तो पढ़े ही ना। पास बताइए, लेकिन मेहनत करना तेरा काम है। जैसे मेहनत करेंगे। ठीक है, पास होगी तू 100%। मैं तो बाबा सब बुलाऊंगी। जो मेरा भला होगा दूसरे को